ऑडियोमेट्री टेस्ट के दौरान आपकी हियरिंग एबिलिटी यानी कि आपकी सुनने की क्षमता को जांचा जाता है। यह एक तरह का नॉन इन्वेसिव टेस्ट है, इसमें किसी तरह का दर्द नहीं होता है। इस टेस्ट के दौरान आपको एक हेडफोन लगाया जाता है जो एक मशीन से कनेक्टेड होता है और इसमें आप ये जो मशीन है ये डिफरेंट तरह के डिफरेंट इंटेंसिटी और टोन के साउंड आपको एक समय में एक कान में प्रोड्यूस करती है। जब आपको आवाज़ सुनाई देता है तो उस समय आपको हाथ उठाने के लिए या फिर अगर मशीन में कोई बटन लगा है तो उसे दबाने के लिए कहा जाता है और आपके टेस्ट की रिपोर्ट बनाई जाती है। इस टेस्ट को तब किया जाता है जब आपको अर्ली स्टेज में हेयरिंग लॉस हो रहा है या फिर कोई हेयरिंग प्रॉब्लम हो रही है किसी वजह से, जैसे अगर ईयर वैक्स है, ईयर ड्रम रप्चर है, कोई इंजरी है, क्रोनिक इन्फेक्शन है या फिर आप बहुत लंबे समय तक हाई वॉल्यूम वाले एरिया में रह रहे हैं।